નો ડ્રગ્સ ઇન સુરત સિટી અભિયાન અંતર્ગત સલાબતપુરા પોલીસને સફળતા મળી છે પંદર ગ્રામ એમડી ડ્રગ્સ સાથે એક આરોપીને ઝડપી પાડ્યો છે પોલીસે આરોપી આમિર ઉર્ફ અમુ ગયાજ શેખને ઝડપી પાડ્યો એમડી ડ્રગ્સ ફોન અને રોકડા મળી કુલ રૂપિયા બે પોઈન્ટ ચાર લાખનો મુદ્દામાલ જપ્ત કર્યો છે આરોપી વિરુદ્ધ અગાઉ વર્ષ બે હજાર પંદરમાં કડોદરા પોલીસ સ્ટેશનમાં હત્યાનો ગુનો નોંધાયો હતો હાલ આરોપી એમડી ડ્રગ્સ ક્યાંથી લાવ્યો અને તે બાબતે પોલીસે ઉડાણપૂર્વક તપાસ શરૂ કરી હતી सलामतपुरा थाने में एक आमिर उर्फ़ अमू, सन ऑफ गयाज शेख जिसकी उम्र तीस साल है और जो राजानगर झोपड़पट्टी बाठिना सलाबतपुरा में रहता है उसका जो जहाँ के हैं वो महाराष्ट्र तहसील जामुड़ और जिला बुलडाणा के हैं हमारे पास ह्यूमन इंफॉर्मेशन इंफो, थी कि वो एमडी ड्रग्स और ये गांजे का सेवन करता है और बेचता भी है तो इसके पीछे ऑलरेडी हमारी वॉँच थी और कल हमें इसमें हम लोग सक्सेस हुए हैं और हमने 16 ग्राम का एम डी का केस किया है और उसका जो कीमत होती है और अंदाजे से दो लाख रुपए की होती है ये जो आरोपी आमिर है वो पडोतरा थाने जे आडीसी थाने में पहले 2015 में मर्डर के गुण में भी वो आरोपी रह चुका है और सात साल की जेल काटने के बाद वो छूटा था और छूटने के बाद उसको दो भाई हैं जो दोनों ये मली ड्रग्स का सेवन भी करते हैं और इस तरह से वो बिक्री भी करते थे ये ह्यूमन ह्यूमन सोर्सेज जो हमारे पास इंटेलिजेंस थी उसके आधार पे हमने उसके पास केस किया है और हमारे पास अभी वो अरेस्ट भी है और जहाँ से वो लाता था जिसके पास से उसके लिए भी हमारी टीम उसके पीछे गई है और हम शॉर्ट टाइम में ही उसको पैश कर लेंगे यासिनदारा दिव्यांग न्यूज सूरत